दोस्तों ये साला बिल्ली पागल हो गई है। यह दिन भर कैंडीज खाती है और जब कैंडी खत्म हो जाती है तो चुपके से मार्केट जाती है और वहाँ से बहुत से अच्छे अच्छे कैंडीज खरीद लेती है और घर आकर फटाफट सभी कैंडी खा जाती है। कुछ दिनों के बाद जब इसकी कैंडीज खत्म हो जाती हैं, तो बेचारी बिल्ली खुद से कैंडी बनाने की कोशिश करती है। मेहनत करते करते आखिरकार वह कैंडी बना ही लेती है। जब इसका कैंडी बन जाता है तो यह उसे दौड़ती हुई गरीबों के पास लेकर चली जाती है, जहाँ सारे गरीब नन्ही बिल्ली से कैंडी मांगते हैं और छोटी प्यारी बिल्ली खुशी खुशी उन्हें कैंडी दे देती है। प्लीज दोस्तों, इस गरीब माँ के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो।